तो कैसे आप सब लोग, आज मैं दोबारा से बनाने वाला हूँ हु हैज़ लाउड नॉइज़ वीडियो पार्ट 3। तो गाइस ये वाली वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि हमारे पास इस बार हमारे नए अपडेट की ही सारी गाड़ियाँ और बाइक्स हैं। तो नए अपडेट भी हमारे पास है निसान GT-R, और बाइक में है न्यू ZX टेनर और न्यू KTM। तो भाई जिसने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी, जिसमें मैंने नई अपडेट की वीडियो बनाई है, तो उसमें मैंने इन 3 चीज़ों के और एक नई प्लेस और एक बैड न्यूज़ भी बताई थी। तो वो जल्दी से वो देख ले, और जिसको निसान GT-R का चीट कोड जानना है ना, वो मेरे फटाफट से चैनल पे जाए, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरी न्यू अपडेट वाली वीडियो लगा दें। तो गाइस इसमें सबसे पहले गाइस ये देखें गाइस, अगर हमारे पास ये सिर्फ 3 चीज़ें होंगी ना तो मज़ा नहीं आएगा। इसलिए हम इस बार अपने साथ लाए हैं कुछ नई गाड़ियाँ। उसमें से एक है बुगाटी, एक है ये वाली लैम्बोर्गिनी, एक है फॉर्च्यूनर, एक है हमारे पास गाइस रेंज रोवर। ओ सॉरी गाइस, रेंज रोवर नहीं है हमारे पास। तो गाइस हमारे पास 4 गाड़ियाँ और 4 बाइक्स। तो उसमें से एक बाइक ZX टेनर, KTM ट्रोन बाइक और कोबरा बाइक है। गाइस मेरे ख्याल से हमें एक पोर्शे मंगवा लेनी चाहिए, लेकिन गाइस छोड़ो, पोर्शे नहीं मंगवाते। चलो गाइस, तो सबसे पहले शुरू करते हैं हमारी पुरानी की चीज़ों से। तो इसके लिए हमारे पास सबसे पहले है बाइकों में मेरे ख्याल से गाइस हमें इससे शुरुआत करनी चाहिए, कोबरा बाइक से। तो ये रही गाइस अपनी कोबरा बाइक, और अब देखते हैं इसका लाउड नॉइज़। गाइस इसका तो लाउड नॉइज़ ही नहीं है, ये तो बहुत सुनता है। देख सकते हैं इसका टायर के नीचे से थोड़ा काला काला धुआं बन गया। तो गाइस इसकी तो बहुत ही बढ़िया वॉइस थी। अब हम लोग फटाफट से लेते हैं हम इसके टक्कर के लिए बुगाटी को। तो गाइस जो हो इनको यहाँ पे फटाफट से खड़ा करता हूँ, और अब मैं जाकर बैठता हूँ बुगाटी में। तो गाइस ये बुगाटी का नया वाला मॉडल नहीं है, बुगाटी का पुराना वाला मॉडल है। अब फटाफट से इसके अंदर उसको बीच में गाड़ी गाइस इसकी तो अभी सीखने के लिए आ गए, देखते हैं गाइस। इसकी आवाज़ सुनते हैं। इसकी आवाज़ तो बहुत अच्छी है। और फटाफट से हम चलते हैं अपनी दूसरी गाड़ी को लेते हैं, बल्कि दूसरी बाइक को लेते हैं। और गाइस दूसरी बात है, तो बाइक ही है गाइस, ये कैंसिल लगती है। तो गाइस फटाफट से कोबरा बाइक को लेते हैं। ओ गाइस सॉरी, कोबरा बाइक को हो गई, और ट्रोन बाइक को लेते हैं। उसकी तरह खराब हो गया उससे अच्छी। ये आज कुछ ज़्यादा खास तो नहीं है, लेकिन सही है। फटाफट से हम लोग लेते हैं अपनी अगली गाड़ी। अपनी अगली गाड़ी है लैम्बोर्गिनी। लैम्बोर्गिनी लेते हैं फटाफट से। गाइस ग्रीन लैम्बोर्गिनी, हेलमेट इसका ग्रीन, हेलमेट को ग्रीन लैम्बोर्गिनी यूज करना है। तो गाइस हेलमेट पता नहीं कहाँ से गायब हो गया। एक आता तो आ रही है जो जलने की वजह होती है चीज़ है। फटाफट
और सीधी खड़ी हो गई। अभी मैं फटाफट से ले लेता हूँ थोड़ा ऐसी फटाफट से बाद मैं अपनी फॉर्च्यूनर ले लेता हूँ। तो गाइस इसमें ना हमारे देखिए 2 चैलेंजेस होते हैं। एक था इन 3 गाड़ियों के बीच इन 5 गाड़ियों के बीच में 5 गाड़ियों में थी टोन बाइक, कोबरा बाइक और बुगाटी, लैम्बोर्गिनी और फॉर्च्यूनर। अब असली मुकाबला जो है ना निसान GT-R, ZX स्टैडर और KTM है। तो अपने पहले मुकाबले की आखिरी गाड़ी को देखते हैं। आज उसकी तो आवाज़ नहीं है, वैसे भी फॉर्च्यूनर गाड़ी वो बाइक को लेते हैं। हमारी दूसरी बाइक है KTM। तो आज मैं फटाफट से KTM को लेती हूँ और ये KTM की आवाज़ करती हूँ। तो वही इसकी जगह पीछे से धुआं निकल जाएगा। और ये तो ये है और से थोड़ा धुआं जैसा निकल रहा है। थोड़ा धुआं जैसा काला काला हो रहा है इसका समय पीछे इसकी आवाज़ ये अगली गाड़ी लेते हैं, अगली बाइक लेते हैं बल्कि। मैं फटाफट से इसके अंदर बैठता हूँ और देखते हैं पहले गाड़ी इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। इसका भी साइलेंसर यहाँ पे धुआं ये इसकी आवाज़ है। गाइस देखते हैं हमारी इस पूरी वीडियो की बॉस कार निसान GT-R को। तो गाइस इसका चीट कोड तो मैं इस वीडियो में नहीं बताने वाला। और अगर आपको इसका चीट कोड चाहिए तो आप जाकर फटाफट से वो वाली मेरी न्यू अपडेट की वीडियो देखिए। तो फटाफट और गाइस इसकी वॉइस से पहले मैं इसका ना एक पूरे एयरपोर्ट के बाहर एयरपोर्ट से ना इसका वाले होकर आते हैं चक्कर लगा आते हैं। इसकी स्पीड भी टेस्ट हो जाएगी यह कितनी तेज आ रही है। इसकी मैं पूरी प्रॉपर वही बना लूँगा हु इज़ द फास्टेस्ट का पार्ट 5 जो भी होगा मैं बना लूँगा। तो फटाफट से इसकी वॉइस देखिए। वैसी वॉइस तो बहुत तेज है। ऐसे टायर पीछे वाले देखिए अभी टायर पीछे वाले टायर से धुआं निकल रहा है। और अगली वीडियो आप मुझे ज़रूर बताइए मुझे किस बारे में अपनी चाहिए। तो गाइस फटाफट से लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट और बेल आइकन ऑन कर दीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे अगली वीडियो किस बारे में बतानी चाहिए। और इस वीडियो का लाइक है 1 के तो अब मैं आपसे वीडियो तब तक ले गुड।